भाइयों का हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज के वीडियो में कमाल का वीडियो लाया हूँ। सूर्य ऊर्जा लैंप को रिपेयरिंग करके दिखाऊंगा। मेरे वीडियो को अंत तक देखिए तभी समझ में आएगा। देखिए कुछ इस तरीके से आपको वीडियो में दिख रहा होगा। ये देखिए हमारे कंपोनेंट सही हैं और इसे रिपेयरिंग करके दिखाऊंगा आज के वीडियो में। चलते हैं, करते हैं वीडियो को चालू। इस लाइट को करते हैं रिपेयरिंग। तो मैं अपने मल्टीमीटर को ऑन कर लेता हूँ। कुछ इस तरीके से आपको वीडियो में दिख रहा होगा। ये देखिए मैं चेक करता हूँ सप्लाई। ये देखिए कुछ इस तरीके से आपको वीडियो में दिख रहा होगा। इसके मतलब हमारी मशीन सही में। और आपको रिपेयरिंग फटाफट कर लेता हूँ। इस लाइट मैं लाइट को ठीक कर रहा हूँ। कुछ इस तरीके से देखिए, इसको टाइट कर लिए और लाइट जलना हमारी प्रारंभ हो चुकी है। देखिए वीडियो में कुछ इस तरीके से।